तो फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी खुशखबरी है आरपीएफ एसआई और कांस्टेबल के अभ्यर्थियों के लिए। जी हां दोस्तों, बहुत दिनों से आप लोग वेट कर रहे थे कि इसका मॉक टेस्ट का लिंक कब एक्टिवेट होता है। यहाँ पे एक्टिवेट हो चुका है दोस्तों, चाहे वो आरपीएफ एसआई का हो या फिर कांस्टेबल का हो, दोनों का मैं करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे मैं आरपीएफ एसआई का ओपन किया हुआ हूँ। इसके बाद नीचे आइएगा दोस्तों, तो यहाँ पे एक मॉक टेस्ट का लिंक प्रोवाइड किया गया है। इस पे आपको ओपन करना होगा। जैसे ही इसको ओपन कीजिएगा, कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा, जिसमें आपको यहाँ पे लैंग्वेज चूज कर लेना है। जी हाँ फ्रेंड्स, जिस भी लैंग्वेज में आप टेस्ट देना चाहते हो वो लैंग्वेज यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा जरूर। उसके बाद इंस्ट्रक्शन में बताया गया इंस्ट्रक्शन सभी पढ़ लीजिएगा। जैसे कि आपका इसी तरह से आपका कंप्यूटर स्क्रीन पे वहां पे जब जाइएगा एग्जाम देने, तो सेम टू सेम ऐसा ही आपको रहेगा। इसीलिए मॉक टेस्ट का लिंक प्रोवाइड करवाया गया है, ताकि बहुत सारे लोग हैं जो पहली बार एग्जाम देते हैं वहां पे कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम। इसीलिए आपको यहाँ से सभी को करना जरूरी है, सभी लोग कर लीजिएगा ताकि वहां पे कोई दिक्कत आपको ना हो। तो देखिए, यहाँ पे आपका टोटल 120 क्वेश्चन रहेगा, जो कि 90 मिनट आपको टाइम मिलेगा। इसमें आपको इस तरह से इंस्ट्रक्शन दिया रहेगा। और इसके बाद दोस्तों, आप लोग सभी को पढ़ने के बाद लास्ट में आपको यहाँ पे आता है कि आई हैव रीड द इन्फॉर्मेशन। जितना भी आपको रीड कर लिया है, इस पे आपको ओके कर देना है इस इंस्ट्रक्शन को। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सबमिट करना है। तो सबमिट जैसे ही कीजिएगा फ्रेंड्स, कुछ इस तरह से आपका ओपन हो जाएगा, जहां पे आपको फिर से बोला जाएगा कि एसआई का एग्जाम दे रहे हैं आप लोग। नंबर ऑफ क्वेश्चन 120 है और मिनट आपका 90 मिनट है। स्टार्ट टेस्ट पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही इसको क्लिक कीजिएगा, कुछ इस तरह से आपका ओपन हो जाएगा, जहां पे देख सकते हो फ्रेंड्स, आपका यहाँ पे टाइम जो लेफ्ट है वो घटने लगा है। आपका 90 मिनट का टाइम दिया गया है यहाँ पे, जो कि घटने लगेगा इस तरह से कंप्यूटर स्क्रीन पे। और आप लोग का क्वेश्चन यहाँ पे आ जाएगा। और क्वेश्चन में दोस्तों आप लोग यहाँ पे दिखाई देते रहेगा कि कितना आप लोग आंसर किए हैं, वो आंसर बुक मार्क कितना किए हैं वो, और नॉट आंसर कितना छोड़े हैं वो। और दोस्तों टोटल क्वेश्चन 120, और इसमें आपको जो भी क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा यहाँ पे हो जाएगा। जैसे देखिए, पहला जो क्वेश्चन है आपका, वो है आपका विच पोर्टफोलियो वाज हेल्ड बाय द रफी अहमद किदवई इन द फर्स्ट कैबिनेट फॉर्म्ड आफ्टर इंडिपेंडेंस ऑन 15 अगस्त 1947। तो दोस्तों इसी तरह के आपके प्रश्न वहां पे पूछे जाएंगे। तो मान लीजिए, इसका मैंने यहाँ पे टिक लगा दिया है इस वाले सेक्शन में। जैसे इस पे टिक लगाया इसको फाइनेंस पे, और दोस्तों इसको मैंने क्या कर दिया, आपको यहाँ पे नेक्स्ट। तो जैसे ही नेक्स्ट कीजिएगा, ये हमारा जो क्वेश्चन है वो बन चुका है। और आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, जो कि यहाँ पे एक नंबर जो है ग्रीन हो गया, यानी कि बना लिया मैंने। अब क्वेश्चन नंबर 2 इसी तरह से आ जाएगा। इसी तरह से दोस्तों आप लोग के पास 120 क्वेश्चन है, सभी को बना लीजिएगा। लास्ट में आपको टाइम खत्म हो जाएगा तो अपने आप क्लोज हो जाएगा और आपका स्कोर बता देगा। दोस्तों बहुत ही जरूरी है। और जो लोग बोलते हैं कि सर मॉक टेस्ट देना जरूरी है, वो उन लोग को बोलता हूं कि जरूरी तो नहीं है, ऐसे देना चाहते हो तो दे लो, क्योंकि इसी तरह के प्रश्न आपके एसआई में पूछे जाएंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए, मॉक टेस्ट सभी लोग दे लीजिएगा। और चैनल को सब्सक्राइब करके पल पल की अपडेट के लिए जुड़े रहिए। एक बात और फ्रेंड्स, आपको कांस्टेबल के लिए भी इसी तरह से कांस्टेबल का खोल लेना होगा वेबसाइट, और आपको इसी तरह से कर देना होगा। दोनों का वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां से आप लोग जाके कांस्टेबल का भी ओपन करके इस तरह से मॉक टेस्ट दे सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट अपडेट में। तब तक के लिए बाय।